Bismillahirrahmanirrahim. Myself, Dr. Muhammad Shahid Zishan Subhani. I am practicing as a homeopathic doctor in फैसलाबाद last 25 years. और साथ में एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एज आ होम्योपैथिक डॉक्टर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ। और सेकंड टाइम में एक फास्ट होम्योपैथिक क्लिनिक के नाम से होम्योपैथिक का क्लिनिक रन कर रहा हूँ, जिसमें हम पूरे पाकिस्तान में हर किस्म की होम्योपैथिक की मेडिसिन की होम डिलीवरी की सर्विसेज दे रहे हैं। आज मैं आपसे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम पे बात करूंगा, जिसे कहते हैं स्नोरिंग यानी खराटे। अगर आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में यानी सांस की नालियों में किसी भी किस्म की रुकावट होती है तो आपको सोते में खराटे आते हैं, यानी सांस की नालियों में रिलैक्सेशन आ जाता है और मतलब सांस की नालियाँ ढीली पड़ जाती हैं, जिसकी वजह से खराटे आने लगते हैं। आपके वॉइस बॉक्स या वोकल कॉर्ड में किसी भी किस्म के प्रॉब्लम की वजह से भी खराटे आ सकते हैं। आमतौर पर लोग खराटे लेने को एक आदत समझते हैं, लेकिन सोते में खराटे लेना एक बीमारी है। खराटे लेने वाले अफराद सारा दिन सुस्ती और थकन का शिकार रहते हैं और रात भर खराटों से नींद पूरी नहीं होती, जिसकी वजह से ये लोग डिप्रेशन में, एंग्जाइटी में रहने लगते हैं। ऐसे अफराद दिन भर में जहाँ भी थोड़ी देर बैठेंगे इनको नींद आने लगेगी। इवन के दौरान ड्राइविंग भी इनको नींद आएगी। सारे खराटे खतरनाक नहीं होते, लेकिन कुछ खराटे किसी खतरनाक बीमारी की अलामत हो सकते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि जो लोग खराटे लेते हैं वो रात को सोते हुए चंद सेकंड सांस रुकने की वजह से हड़बड़ा कर उठ जाते हैं। ऐसी कैफियत को स्लीप एपनिया कहते हैं और सांस रुकने का ये ड्यूरेशन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाता है और ये ख़तरनाक है। अगर आपको सोते में स्नोरिंग यानी खराटे आते हैं तो इसको इजी ना लें। आप फौरी तौर पर अपने किसी करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर से अपनी अलामात के मुताबिक अपनी मेडिसिन इस्तेमाल करें, क्योंकि होम्योपैथिक में खराटों का बहुत अच्छा और मुकम्मल इलाज है। खराटों की वजह से आपको हार्ट अटैक होने के चांसेस 50% बढ़ जाते हैं। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर, शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं रहते, ज़्यादातर इन लोगों को खराटे आने लगते हैं। खराटे आने की एक बड़ी वजह मोटापा है। वो लोग जो ओवरवेट हैं, इनके जो टिश्यूज़ हैं वो गले में और हलक में बहुत ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से जब ये लेटते या सोते हैं तो ये टिश्यूज़ ढीले हो जाते हैं और सांस में रुकावट की वजह से इनको खराटे आने लगते हैं। खराटे आने की और काजेज़ में आपके नाक में गदूद हों, आपकी नाक की हड्डी टेढ़ी हो या गले में टांसेस हों, इनकी वजह से भी खराटे आ सकते हैं। खराटे लेने वाले अफराद को फालज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि रात भर सांस की नालियों में रुकावट की वजह से दिमाग को पूरी ऑक्सीजन नहीं पहुंचती, जिसकी वजह से फालज होने का ख़तरा बढ़ जाता है। परहेज़ में ये है कि अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो फ़ौरन इसे बंद करें, क्योंकि सिगरेट नोशी से सांस की नालियां कमज़ोर और तंग होती हैं। सेकंडली, आप अगर ओवरवेट हैं तो अपना वज़न कम करें, अपनी डाइट ठीक करें, रेगुलर एक्सरसाइज करें। मज़ीद ये है कि सीधा रुख सोने से खराटे ज़्यादा आते हैं। आप जब सोते हैं तो आप साइड रुख सोएं। खराटों के लिए जो होम्योपैथिक मेडिसिन मेरे एक्सपीरियंस में बहुत ज़्यादा रही हैं और जिनके इस्तेमाल से खराटों के बहुत सारे मरीज़ सेहतयाब हुए हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। उनमें नंबर 1 पर मेडिसिन है लेमना माइनर 30। ये आपने एक आधा कप पानी का लेके सुबह नाश्ता करने के बाद इसके 5 कतरे डालकर आपने पीने हैं। इसी तरीके से आपने दोपहर को खाना खाने के बाद आधा कप पानी का लेना है और उसमें इसके 5 कतरे डाल के पी लेने हैं। और इसी तरीके से आपने शाम का खाना खाने के बाद आधा कप पानी का लेके उसमें इसके 5 कतरे डाल के पी लेने हैं। और दूसरे नंबर पर जो मेडिसिन है वो है चाइना 200। ये आपने रात को सोते वक्त आधा कप पानी का लेके उसमें इसके 5 कतरे डाल के आपने पी लेने हैं। ये दोनों दवाइयाँ आपने तकरीबन 3 से 4 माह लगातार इस्तेमाल करें
और इंशाल्लाह आप खराटों के प्रॉब्लम से बिल्कुल मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाएंगे। आप पूरे पाकिस्तान में हर किस्म की होम्योपैथिक की मेडिसिन घर बैठे हमसे मंगवा सकते हैं। मज़ीद मशवरा के लिए कमेंट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।